कि अगर आपके पास मोटरोला G35 5G स्मार्टफ़ोन है और उसमें कॉल पे बात करते समय आवाज़ नहीं आ रही है, तो इस प्रॉब्लम को ठीक कैसे करें। तो सबसे पहले सेटिंग ऐप ओपन करिए, ऊपर में ही मोबाइल नेटवर्क का ऑप्शन मिलेगा, तो इस पर क्लिक करिए। कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर सिम 1 और सिम 2 शो करेगा। जिस भी सिम पर कॉल पे बात करते समय आवाज़ नहीं आ रही है उसे सेलेक्ट करिए। फिर सबसे नीचे में ऑपरेटर में भी आपके फ़ोन में ये मोबाइल नेटवर्क करके भी ऑप्शन आ सकता है, तो इस पर क्लिक करिए। फिर दोस्तों ऑटो सेलेक्ट यहाँ पे कुछ इस तरीके से ऑन मिलेगा, तो इससे जो है वो ऑफ करिए। ऑफ करने के बाद ये थोड़े टाइम के लिए सर्चिंग लेगा, फिर ऑटोमेटिकली हायर नेटवर्क पे सेलेक्ट हो जाएगा। और ऑटो सेलेक्ट आपने जो यहाँ पे ऑफ किया है तो इससे जो है ऑन करिए। ये सारे सेटिंग्स अप्लाई करने के बाद फोन के पावर बटन को टैप करके होल्ड करिए। रीस्टार्ट और पावर ऑफ का ऑप्शन आएगा, तो फोन को स्विच ऑफ करके ऑन करिए। जब फोन ऑन हो जाएगा उसके बाद दोस्तों कॉल पे बात करते समय आवाज़ जो है वो आने लगेगी।